हाँ जी, भी दोस्तों कैसे हैं आप सब? फिर से मैंने आपके साथ एक न्यू व्लॉग में। तो भैया इस ब्लॉग की शुरुआत हो रही है हॉस्पिटल से। हमने लगवाई थी ड्रिप लगवाने के बाद भैया पहुँच गए ऊना। ऊना पहुँचने के बाद भैया आपको बताया कुछ व्यू बताते-बताते आपको बताया भैया बस स्टैंड बताते-बताते हमने सोचा कैमरा घुमा के अपनी शक्ल ही बता दें। देन बालों में हाथ घुमाया और भैया हमने सोचा आपको और भी कुछ बताएँ, क्या बताएँ? पहले तो ये ऑटो के साथ-साथ हमने सोचा आपको बता दें हमारे साथ कोई भी नहीं बैठा हुआ था। और ये सामने जितने भी ऑटो हैं भैया सब के सब इलेक्ट्रिक ऑटो है। ऑटो बताने के बाद भैया वो ये चच्चा जी कैसे हैं? देन देखिए भैया बस की स्पीड क्या ही कती ज़हर वाली है। देन हमने सोचा कुछ खा पी लें, खाने पीने के लिए रुके हुए थे एंड कुछ खाया पिया। उसके बाद आपको बताया थोड़ा सा व्यू बताते भैया हम सीधा पहुँच के घर। अब देख रहे होंगे हमारे बालों की क्या बच चुकी है, बाजा हमने कटवा लिए हैं। देन ये पहले वाला व्यू और हम बाहर बैठ गए और भैया देखिए मौसम कितना कती ज़हर वाला है। तो ब्लॉग देखा बहुत ही अच्छा लगा, दिल से शुक्राना है।